अस्सलाम वालेकुम। स्मार्ट सोल्यूशन यूट्यूब चैनल के साथ खालिद दवान। आज की हमारी वीडियो कैलविनेटर यूएसए ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन टॉप लोडर पे है। आज हम इसमें आपको फॉल्ट बताएंगे कि वॉशिंग मशीन पानी का लेवल पूरा करती है, ड्रायर भी चलता है, स्पिनर भी चलता है, पानी ड्रेन भी होता है, लेकिन वॉशिंग नहीं चलती। तो उसमें क्या फ़ॉल्ट होता है, हमारी वीडियो एंड तक ज़रूर देखें, आपको बहुत ही इससे फ़ायदा होगा। तो बगैर टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चले, ये वॉशिंग का टाइमर हमने ऑन कर दिया और ये पानी इसका टप में भर रहा है। पानी जब अपने लेवल पे आ जाता है तो उसके बाद इसका पानी स्टॉप हो जाएगा, लेकिन वॉशिंग नहीं चलती, वॉश नहीं चलती। तो उसमें क्या इसका फॉल्ट है, ये आज जो हमने आपको इसमें दिखाएंगे भी और बताएंगे भी। ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। ये इसने अपना वाटर लेवल पूरा कर लिया और पानी ये देखें बंद हो गया, लेकिन वॉशिंग इसकी नहीं चली। तो वो टाइमर भी उसका ऑन है। ये हमने डोर नीचे किया, फिर भी वॉशिंग नहीं चली। तो इसका जो फॉल्ट है, ये डोर स्विच इसके साथ पुश होता है। यहाँ ये डोर स्विच लगा होता है। तो हम बताते हैं, ये हमने पहले से खोल लिया। पिछली वीडियो में आपको बताया था कि वॉशिंग का ये सामने कैसे खुलती है, ये सामने से इसका। तो ये डोर स्विच लगा हुआ है इसका, और डोर स्विच के इधर एक ये पुश बटन है और दूसरी तरफ ये लगा हुआ है, सप्लाई है इसकी डोर स्विच का। तो जो स्पिनर चलने के टाइम पे इस डोर को लॉक करती है। तो ये जो दो वायर हैं, आपने इसको चेक करना है। तो इसको आप उतार लें, तो इसको आपस में हमारी वॉशिंग जो है वो स्टार्ट हो गई। तो इसका जो प्रॉब्लम है वो इसी का है, डोर स्विच का मसला है। डोर स्विच का मसला है। पुश बटन है, ये इसका ख़राब है। ये इसको बोल के चेंज कर दें। अगर अवेलेबल नहीं है तो आप इसकी जो वायर है उनको शॉर्ट कर दें, तो ये मशीन आपकी वर्क करना शुरू कर दें। तो आज की वीडियो हमारी कैलविनेटर यूएसए फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन टॉप लोडर पर थी। तो उसमें जो फॉल्ट आज होता है, तो ये आज की हमारी वीडियो थी। तो ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और चैनल हमारा सब्सक्राइब जरूर कर दिया करें और घंटी का बटन जरूर दबा दिया करें, ताकि हमारी हर इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।